हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। अंडमान एंड निकोबार आइलैंड इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड में वैकेंसी निकल कर आ रही है और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, बहुत सारा शेयर कीजिए। ये जो पोस्ट है वो आपका असिस्टेंट मैनेजर का 1 पोस्ट है और हाउस कीपिंग सुपरवाइजर का 1 पोस्ट है और असिस्टेंट कुक के लिए 5 पोस्ट है। तो इस तरह जो पोस्ट है, तो ये पोस्ट के लिए आपका जो क्वालिफिकेशन है वो मिनिमम 10th पास है। आप असिस्टेंट मैनेजर के लिए ग्रेजुएट होना चाहिए होटल मैनेजमेंट में, और हाउस कीपिंग के लिए आपका ग्रेजुएट होना चाहिए, प्लस सर्टिफिकेट कोर्स इन हाउस कीपिंग प्लस 3 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और असिस्टेंट कुक के लिए 10th पास आपका क्वालिफिकेशन होना चाहिए। और आप आवेदन कर सकते हो। आपका अंतिम तिथि आवेदन करने के लिए आपका डेडलाइन जो है वो 23 मार्च 2020 है। 5 बजे तक आप आवेदन कर सकते हो। और ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म है। इस तरह आपका एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा और ये आपको फिलअप करके सेंड करना होगा। और आप ज़्यादा जानकारी के लिए आपका ऑफिशियल वेबसाइट थोड़ा देख लेते हैं। यहाँ तो ऑफिशियल वेबसाइट कुछ भी दिया नहीं हुआ है, और फिर भी आपको मैं यही सजेस्ट कर सकता हूँ, आप ANIIDCO गूगल पे टाइप कीजिए और वहाँ से जो वेबसाइट आएगा वो वेबसाइट के अंदर चले जाना। वहाँ रिक्रूटमेंट या फिर करियर सेक्शन में आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। और अगर आपको ये फॉर्म नहीं मिलता है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म दे देंगे। इस तरह की लेटेस्ट जॉब के अपडेट पाने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।